हेलो, मैं हूँ पूर्वी मारू और आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल फूड हेल्थ एंड एक्यूप्रेशर में। क्या आपके जोड़ों में से कट कट की आवाज आती है? इसे मेडिकल टर्म में ना क्रिपाइटिस भी कहा जाता है। ओकेजनली ना अगर आपके जॉइंट्स में से ना क्रैकिंग की आवाज आती है तो ये नॉर्मल बात है और इससे ना कोई भी आपको हार्म नहीं होगा, ये हार्मलेस होता है। ओके, तो प्रॉब्लम ना एग्जैक्टली कब होती है? प्रॉब्लम तब होती है जब आपको ना क्रैकिंग वॉइस के साथ साथ ना वो एरिया में एक प्रकार का पेन अगर आपको फील होने लग जाए, या अगर आपको ना उसके साथ साथ स्वेलिंग फील होने लग जाए, स्वेलिंग होने लग जाए वो एरिया में, तो वो एक प्रॉब्लम जैसी बात हो जाती है। और ना ऐसा कुछ नहीं है कि ये ना कोई पर्टिकुलर एज ग्रुप के ही लोगों को होती है, बट ज्यादातर की ये देखा गया है कि 60 प्लस जो लोग होते हैं ना, उनमें क्रैकिंग वॉइस की जो जॉइंट्स में से क्रैकिंग वॉइस आती है ना, उसकी प्रॉब्लम देखने मिलती है। बट ऐसे छोटे लोगों को भी, जैसे छोटे एज के होते हैं, उन्हें भी ये प्रॉब्लम होती है। तो एक्चुअली ना होता क्या है कि हमारे जो दो बोन्स होते हैं ना, देखिए दो बोन्स ना एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़े हुए हैं, तो ये दोनों बोन्स ना एकदम ऐसे बाजू बाजू में जुड़े हुए नहीं होते। ठीक है, इन दोनों के बीच में थोड़ी सी स्पेस होती है और इस स्पेस के अंदर ना एक जेल जैसा सब्सटेंस होता है, जिसे पानी जैसा भी कहा जा सकता है। इस जेल को ना साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। तो एक्चुअल में ना प्रॉब्लम इसी साइनोवियल फ्लूइड में होती है, जिसकी वजह से आपको क्रैकिंग की वॉइस आती है जॉइंट्स में से। तो अगर मैं बात करूं कि ये जॉइंट्स में से ना क्रैकिंग की वॉइस क्यों आती है, तो ये जो साइनोवियल फ्लूइड है ना, ये जो फ्लूइड होता है जो दो बोन्स के बीच में होता है, इस पर ना जब ज्यादा प्रेशर आता है ना, तो वहां ना क्या होता है, वहां पे बबल्स बनते हैं। तो जब हम ना चलते हैं या फिर मूवमेंट करते हैं ना, तो उससे क्या होता है कि वो जो बबल्स जो बनते हैं ना, वो फूटने लगते हैं, जिसकी वजह से हमें ना क्रैकिंग जैसी वॉइस सुनाई आती है। कभी कभी ना ये आवाज इसलिए भी आती है कि अंदर जो दो लिगामेंट्स है या फिर टेंडेंट्स है ना, वो एक दूसरे से क्रैक हो रहे हैं, घिस रहे हैं, उसकी वजह से भी वो आवाज आती है। या फिर ये ना एजिंग की वजह से भी हो सकता है कि जो जॉइंट्स है ना, इनके बाहर की जो सरफेस है ना, ये सरफेस ना स्टिफ हो जाए या रफ हो जाए ना, तो उसकी वजह से भी ये आवाज आ सकती है। तो अब इस वॉइस को ना दूर रखना हो, या अगर आपको चाहिए कि ये वॉइस ना आए, तो ऐसा क्या करना चाहिए जिससे ये वॉइस आना बंद हो जाए, क्रैकिंग साउंड आना बंद हो जाए जॉइंट्स के बीच में? देखिए, मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट्स तो शेयर करने ही वाली हूँ, उसी साथ साथ थोड़े मैं टिप्स भी शेयर करती हूँ कि आपको क्या करना चाहिए अगर आपको क्रैकिंग वॉइस इन जॉइंट्स की प्रॉब्लम है। तो चलिए जानते हैं उसके बारे में। तो जब हम ना एक जगह पर ज्यादा देर तक ना खड़े रहते हैं या फिर बैठते हैं ना, तो क्या होता है कि वो जो एरिया है, वो जो जॉइंट है ना, वहां का स्टिफ होने लग जाता है, जिसकी वजह से आगे जाके क्रैकिंग की वॉइस आ सकती है। जब भी आप उठेंगे तो उसकी वजह से वो क्या होता है कि वहां पे क्रैकिंग की वॉइस आने लगेगी। तो आप क्या करें, आप ना थोड़ी थोड़ी देर में ना ब्रेक्स ले, आप यहाँ वहां चल फिर ले थोड़ा, तो वो क्रैकिंग की वॉइस फिर नहीं आएगी। फिर क्या कर सकते हैं, आप ना जेंटल स्ट्रेचिंग्स भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ही बेनिफिशियल होंगे। और तो आप ना शॉर्ट वॉक्स पे जा सकते हैं, यानी कि आपको मैं ऐसा नहीं बोल रही कि आप बहुत ज्यादा चलिए, ऐसा नहीं है, बट आप थोड़े थोड़े शॉर्ट शॉर्ट वॉक्स पे जाइए, वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए अब जानते हैं एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में। उससे पहले अगर आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल सके। और हाँ, हो सके इतने लोगों तक शेयर करिए ये वीडियो, ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल सके। और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे या फिर टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन चाहते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जरूर क्लिक करिएगा। और ये देखिए, ये दिख रहा है आपको मेरा इंस्टाग्राम पेज, आप वहां पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। यहाँ मैं हर रोज नए नए एक्यूप्रेशर पोस्ट शेयर करती हूँ, डू चेक इट आउट। तो हम ना आज एक सिंगल एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हमारा जो पॉइंट है ये हमारी बैक साइड ऑफ दी हैंड पर है, हमारी मिडिल फिंगर पर। चलिए जानते हैं इसके लोकेशन के बारे में। तो ये देखिए, हमारी मिडिल फिंगर पर ये जो हमारे नेल का बेस है, उसी पर है ये पॉइंट टुवर्ड्स थंब साइड। हमारी नेल का बेस जो है मिडिल फिंगर के, उसी पर है ये पॉइंट टुवर्ड्स थंब साइड। इस पॉइंट का नाम है स्टमक 45। तो यहाँ हम क्या करेंगे, जिमी की बैक साइड लेंगे और इस पॉइंट को ना आपको अच्छे से प्रेस करना है 30 सेकेंड्स टू 1 मिनट के लिए। आप इसे अच्छे से प्रेस करिए। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे लगाएंगे ब्यूल मैग्नेट्स को। अगर आपके पास ये मैग्नेट्स नहीं है और अगर आपको खरीदने हैं, तो हमने एक बेसिक एक्यूप्रेशर किट बनाई हुई है, जिसमें ये मैग्नेट्स, जिमीज और ये सारी चीजें जो हम लोग एक्यूप्रेशर में यूज करते हैं, सभी उसमें डाली हुई है। अगर आपको भी खरीदना हो तो देखिए, आपको हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिख रहे हैं, आप वहां पे मैसेज करके अपने लिए भी किट मंगवा सकते हैं।
तो हम इस पॉइंट पर एक ब्यूल मैग्नेट को इस प्रकार लगाएंगे कि आपकी स्किन को जो टच होगा वो होगा व्हाइट साइड ऑफ द मैग्नेट और आपको बाहर से दिखेगा वो होगा येलो साइड ऑफ द मैग्नेट। यानी कि हमें इस पॉइंट की एनर्जी को ना हमें कम करना है, डिक्रीज करना है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर ना एक ब्यूल मैग्नेट इस प्रकार से लगा देंगे। आप इसे प्रॉपरली करिएगा। ये पॉइंट जो है ना ये बायलैटरल है, यानी कि आप इसे दोनों भी हाथों पर कर सकते हैं। इन मैग्नेट्स को ना आपको 8 से 10 घंटे के लिए लगाकर रखना है और जब भी आप इसे निकालोगे तो आपको ना पेपर टेप्स को फेंक देना है और दोनों भी मैग्नेट्स को साथ में लाकर रख देना ताकि वो एनर्जाइज हो जाए और आप उसे नेक्स्ट टाइम यूज कर सके। मैग्नेट्स जो है ना ये कभी भी एक्सपायर नहीं होते हैं, आप उन्हें लाइफ टाइम तक यूज कर सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट आप डेली करिएगा और देखिएगा आपको इसका असर कितनी जल्दी मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू।